माई सेल्फ डॉक्टर मुझे दलवाड़ी। आज हम एक टॉपिक लेने वाले हैं जो अभी बहुत कॉमन चल रहा है। सबको पता है कि अभी कोविड का टाइम चल रहा है, तो अभी मैक्सिमम लोगों को वर्क फ्रॉम होम है। तो कई लोगों को ऐसा आपने ऐसा सोचा नहीं होगा कि ये चीज़ भी पॉसिबल है, लेकिन ये एक छोटी सी चीज़ भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो तो आपको पूरा दिन बैठ के काम करना पड़ता है। तो उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि आप कैसे बैठे, ऐसे पूरे स्लाउच पोस्चर में बैठे हो या इरेक्ट बैठे हो, भी बहुत मैटर करता है आपकी ब्रीदिंग पैटर्न को। हाँ, आपने ये कभी नहीं सोचा होगा कि आप कैसे बैठे हो आपकी ब्रीदिंग पैटर्न को कैसे अफेक्ट करता है, लेकिन ये बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है आपके ब्रीदिंग में। तो आप सबको ये ऐसा लग रहा होगा कि हमारा पोस्चर जो है, जब हम बैठे हो तो वो हमारी ब्रीदिंग को कैसे अफेक्ट कर सकता है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपका स्लाउच पोस्चर जो है वो आपके ब्रीदिंग पैटर्न को कैसे अफेक्ट करता है और आपको कौन से पोस्चर में बैठना चाहिए कि वो आपके लिए अच्छा रहेगा। जी हाँ, तो अभी इधर आप देख सकते हैं ये एक पिक्चर में कि यहाँ पे स्लाउच पोस्चर कि एक इंसान है जो पूरा ऐसे झुका हुआ बैठा हुआ है अपने डेस्क पे या कंप्यूटर वर्क पे। ठीक है, तो इसमें क्या है कि आप देख सकते हो कि उसके शोल्डर्स जो है वो राउंडेड है, उसका हेड थोड़ा सा आगे है और वो पूरा ऐसे झुक के बैठ के काम कर रहा है। हाँ, तो इसमें क्या होगा, आपको बहुत कॉमन चीज़ है, आपको पता होगा कि डायफ्राम करके हमारा एक मसल है जो हमारे ब्रीदिंग में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हाँ, तो डायफ्राम जो है उसका अटैचमेंट हमारे वर्टिब्रा यानी कि हमारा स्पाइनल कॉर्ड जो है उस पर भी है और हमारे रिब्स पे भी है। तो जैसे हम अगर ऐसे स्लाउच्ड बैठे हैं तो उसकी वजह से क्या होगा कि हमारा जो रिबकेज है वो हमारे स्पाइनल वर्टिब्रा सबकी मूवमेंट सबकी पोजीशन चेंज होगी रेदर देन कि हम इरेक्ट बैठे हैं। तो जैसे हम स्लाउच बैठे हैं तो हमारा स्पाइनल कॉर्ड, रिब केज और सबका पोस्चर चेंज होके वो क्या करता है कि हमारे डायफ्राम को फोर्स हमारे डायफ्राम को जितना फोर्स चाहिए कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कि हमारी ब्रीदिंग पैटर्न अच्छे से बनी रहे, वो उसको नहीं मिल पा रहा है। तो जैसे अब अगर आप ऐसे बैठे हो इनकरेक्ट पोस्चर में तो आपके मसल्स भी ज्यादा तक टेंशन में रहते हैं, यानी कि आपके जो यहाँ के एसेसरी मसल्स ऑफ रेस्पिरेशन जिसको हम बोलते हैं कि जो स्केलेन है, फिर वो यहाँ के नेक के अराउंड वो सब मसल्स आते हैं, तो उसको क्या होता है कि वो सब भी स्टिफ हो जाते हैं और आपके डायफ्राम को भी पूरी तरह से कॉन्ट्रैक्ट करने की स्पेस भी नहीं मिलती है क्योंकि आपका रिबकेज भी कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। तो इसकी वजह से आपको ब्रीदिंग में लॉन्ग टाइम चलकर डिफिकल्टी हो सकती है। हाँ, तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि आपका जो सही बैठने का पोस्चर है वो कैसे है। तो इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि आपका कंप्यूटर का डेस्क जो है वो आपके आई लेवल पे होना चाहिए, आपके शोल्डर्स इरेक्ट होने चाहिए, आपको बैक से स्ट्रेट बैठना है ताकि आपके डायफ्राम को प्रॉपर कंट्रैक्शन के लिए स्पेस मिल सके, तो आपकी ब्रीदिंग पैटर्न जो है वो ठीक से हो सके। और आपके शोल्डर्स एल्बो सपोर्टेड होने चाहिए आपके डेस्क पे और आप अपने पैर के नीचे एक फुट रेस्ट रख सकते हो। तो जैसे कि आपने इधर देखा कि दोनों पिक्चर्स के कंपैरिजन में आप देख सकते हो कि आपका जो डायफ्राम है और वो आप जो स्लाउच बैठे और स्ट्रेट बैठे हो दोनों में उसका फंक्शन कितना डिफर करता है। तो मेरी एडवाइस आपको ये रहेगी कि दोस्तों अभी ये लॉकडाउन का समय चल रहा है, कई जगह पे है और काफी लोगों को वर्क फ्रॉम होम है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी बैठने की पैटर्न कैसी है क्योंकि वो भी आपके ब्रीदिंग को बहुत अफेक्ट कर सकता है। और आप ये भी कर सकते हो कि थोड़े टाइम पे अगर आपको लंबे समय तक बैठे रहना है तो आपको एक बार खड़े रह जाना है, थोड़ी सी मूवमेंट करनी है और इरेक्ट बैठना है। इसकी वजह से आप ब्रीदिंग ही नहीं लेकिन और बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हो, जैसे कि पूरा दिन बैठे रहने से आपको नेक पेन हो सकता है या फिर बैक पेन हो सकता है। कई लोगों को पूरे दिन ऐसे नीचे पैर रख के बैठने में पैर में भी दर्द हो सकता है। तो बॉडी में ये जो प्रॉब्लम्स है ये सभी आप टाल सकते हो अगर सिर्फ एक चीज आप करो कि आप एक अच्छे तरह से अपना पोस्चर मेंटेन करके बैठो। होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपको थोड़ी बहुत मेरी तरफ से हेल्प मिले, जिससे आप अपना जो डेली रूटीन में अगर वर्क फ्रॉम होम ज्यादा कर रहे हो आप थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट लाओ और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो थोड़ी बहुत सॉल्व हो जाए, या बैक पेन या कुछ भी प्रॉब्लम हो आप वो टाल सकते हो। थैंक यू।